अगर आपको खराटे आते हैं तो ये स्लीप एपनिया नामक खतरनाक बीमारी का लक्षण हो सकता है। अगर आपको सुबह उठते ही सर दर्द, दिन भर नींद आना या चिड़चिड़ापन रहता है तो इन प्रैक्टिसेस को अपनी डेली रूटीन में ऐड करें। पहली प्रैक्टिस सिंहासन। इस आसन से आपकी थ्रोट मसल्स मजबूत हो जाएंगी। अगला अभ्यास भुजंगासन। इससे एक्सेस वेट मैनेज होगा और एयरवेज कोलैप्स नहीं होंगे। अगला अभ्यास सेतुबंद आसन। इससे एयर फ्लो बेटर होगा। इसके साथ साथ इन सभी लाइफस्टाइल टिप्स को फॉलो करें, हेल्थी वेट को मैनेज करें, अल्कोहल कंजप्शन ना करें और साइड में करवट लेके सोएं। स्नोरिंग के कंप्लीट योगा प्रोटोकॉल के लिए कमेंट में लिंक लिखें। नमस्ते।